हम लोग जा रहे हैं चमड़ा पीक ट्रैक करने के लिए। हाय, तो इन्होंने हमें कोची से वापस ज्वाइन किया था कल एंड भैया से है, तो ये हमें लेके जा रहे हैं अभी यहीं तक। तो हम लोगों ने अपनी टिकट ले ली थी। बाय द वे खाली 200 लोग अलाउड होते हैं, तो आपको टोकन नंबर लेना पड़ता है। टिकट 1000 रुपीज़, राइट? 850 रुपीज़ की टिकट कॉस्ट है। तो बेस से आप पहले टिकट खरीदोगे एंड देन यू विल कम अप। एंड हाउ मच जीप कॉस्ट? 1000 रुपीज़ जीप कॉस्ट। सो चलते हैं अभी। और मैं बता नहीं सकती मैं अभी किससे मिली हूँ, पर मेरे को थोड़ी ऐसे शर्म आ रही थी रिकॉर्ड करने में, फ़ोन निकालने में। तो आई थिंक आई विल मीट हिम अभी आगे जाके भी ट्रैक के टाइम पे, तो मैं आप लोगों को मिलूंगी। Okay, so we have started our trek. It's almost 2.5 kilometer trek. तो 3 घंटे का स्लॉट मिलता है आपको ट्रैक पूरा करने के लिए। मतलब ऐसा बोल रहे हैं, अभी नहीं आएंगे वापस तो क्या ही होगा। बट सेल्फीज, हाँ। काफी इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मुझे मिलाना था आपको इनसे। हेलो हेलो, बहुत एक्साइटेड थी मिलने के लिए। पहले मैं थोड़ा शर्मा रही थी कि मैं कैमरा खोलूं नहीं खोलूं। कैसा लग रहा है ट्रैक? ट्रैक कैसा है? बहुत दिन हो गया है। क्योंकि ये छोटा है इसलिए मैं आपको 2 चिप दूंगा। सही तो है इसको। नहीं नहीं, एक नीचे वाला भी है ना। फिर अंकित ऐसे नहीं खाएगा। मुझे पता है इसका, पता मेरे पास 2 चिप्स के पैकेट हैं। मेरे पास कैसे ये ले। आई थिंक यू शुड हैव इट। ऐसे ही चिप खत्म हो जाते हैं। ट्रैक से वापस आते हुए हम बिल्कुल भी शूट नहीं कर पाए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही थी। सो डोंट फॉरगेट टू कैरी योर रेन शीटर। वापस आके हमने किया ब्रेकफास्ट, जो अन्ना ने इतना टेस्टी पुट्टू और चने की सब्जी बनाई थी। नाउ लेट मी शो यू अराउंड माई कैंप। हेलो, ओके, सो यू गाइज रिमेंबर राइट कि मैं कैंप साइट पे आई थी, बट आई कुड नॉट शो यू द कैंप साइट बिकॉज जब मैं आई थी तब डार्क हो रहा था एंड नेक्स्ट मॉर्निंग वी वेंट फॉर द ट्रैक। बट अभी हम फाइनली रेडी। लेट मी शो यू अराउंड द प्लेस। प्यारी जगह है ना। एंड वी आर स्टेइंग इन अ ट्री हाउस विद कंप्लीट ट्रांसपेरेंट रूम। सो लेट मी शो यू। So they have a base camp that's there like 5 minutes away, and for 5 minutes you will trek inside the jungle. So पूरा cardamom plantation है दोनों side पे, and also on one side there's a river down there, and on this side there is a waterfall. So काफ़ी सारे camps हैं यहाँ पे. The best they have is the tree house. Then they have few huts also. I'll see अगर मैं वो भी दिखा सकती हूँ. And then they have the basic camps also. So let me show you my tree house. So this is our room with a transparent nice roof, and आपको सारे साइड से बाहर का पूरा व्यू मिलेगा. The only thing is कि रात को बहुत ठंडा हो जाता है यहाँ पे, but it's totally worth it. It's like you get a little of luxury also, and it's all in the nature as well. तो मेरे को तो बहुत ही अच्छा लगा. And this cost somewhere around 4,000 rupees, 4,000 to 5,000, depending on the weather, including all the meals. So and here is Ramya. ये मस्त enjoy कर रही हैं अपना.
Okay, so we have checked out from our tree house and हमको पता ही थी ना यहाँ पे और भी huts हैं, तो these are the huts. तो ऐसा है कि अंदर से infra is almost the same. The USP of that is the transparent roof. बाकी it is almost same. But वो जो पूरा vibe आता है ना उसमें, that is really nice. और यहाँ पे ये वाले camps भी हैं, the normal camps you get. तो चलते हैं अब. कैंप साइट से चेकआउट करने के बाद मैं और रम्या निकल पड़े थे एक वाटरफॉल एक्सप्लोर करने के लिए. नाउ दिस वाटरफॉल इज़ अ हिडन वाटरफॉल एंड आई विल नॉट सजेस्ट यू टू गो हियर विदाउट अ लोकल हेल्प. Reaching this waterfall is really difficult and dangerous during the monsoon time. So again, if you're going here, do take a local help. Okay, we have finally reached the waterfall. This is the main waterfall. It's crazy, okay? Was out drinking, looking for the next thing? I couldn't really say.